हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका आज एक और मज़ेदार वीडियो में। और आज की वीडियो में हम एक बहुत ही मज़ेदार एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, जिसमें हम आपके लिए लेकर आए हैं ये प्यारे प्यारे सुतली बम्स। और इनको हम आज जलाएंगे, लेकिन इन्हें हम नॉर्मल तरीके से बिल्कुल भी नहीं जलाएंगे, क्योंकि इस तरीके से जलाने में मज़ा नहीं आएगा। तो हमने सोचा है क्यों ना इनके साथ एक कमाल का एक्सपेरिमेंट किया जाए। हम इन सारे सुतली बम्स को अलग अलग तरीके से रैप कर देंगे, यानी कि जैसे इस सुतली बम को हम कर देंगे रबर बैंड से पूरी तरीके से रैप, इसको हम कर देंगे जो टेप होता है उससे रैप, और इसको हम कर देंगे एमसील के अंदर पूरी तरीके से पैक, और इसको कर देंगे हम एल्यूमिनियम फॉइल के अंदर पैक। तो हम इन चार को अलग अलग तरीके से कर देंगे रैप, यानी पूरी तरीके से इन्हें कर देंगे बंद, और फिर देखते हैं कि आखिर ये किस तरीके से गलते हैं। और एक हम नॉर्मल वाला भी जलाकर देखेंगे कि नॉर्मल की आवाज़ कैसे होती है और बाकी इन चारों की आवाज़ कैसी होती है। तो वीडियो में आएगा काफ़ी ज़्यादा मज़ा। वीडियो को कर दीजिए लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हम ऐसे ही एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं। तो चलिए गाइस, सबसे पहले हम इस सुतली बम को इस एल्यूमिनियम फॉइल के अंदर रैप करते हैं। तो गाइस, हमारा ये एल्यूमिनियम का रैप करा हुआ सुतली बम तैयार है। अब हम इस वाले को करते हैं सेलो टेप से रैप। तो गाइस, इसको हमने अच्छी तरीके से टेप से रैप कर दिया है। एक हो गया हमारा एल्यूमिनियम वाला और एक हो गया टेप वाला। अब हम तीसरे को करने वाले हैं इस एमसील से पैक। तो चलिए जल्दी से एमसील से इसको पैक करते हैं। तो गाइस, हमारा ये एमसील वाला सुतली बम तैयार है। थोड़ा सा इसको सूखने के लिए रखना पड़ेगा, फिर ये हार्ड हो जाएगा। तो गाइस, इस लास्ट वाले को हम लोग इन रबर बैंड से पूरी तरीके से बांध देंगे, और फिर देखते हैं कि आखिर ये किस तरीके से फटता है। तो चलिए इसको लगाते हैं, थोड़ा इसमें टाइम भी लगेगा क्योंकि ये नॉर्मल है, जिसकी हम सबसे पहले आवाज़ चेक करेंगे किस तरीके से आती है। ये है टेप वाला, ये है रबर बैंड वाला, और ये है एल्यूमिनियम फॉइल वाला। बाकी एमसील वाला हमारा सूखने के लिए रखा है। तो इस तरीके से 5 जो सुतली बम है इन सब की टेस्टिंग होगी, और फिर देखते हैं किसके अंदर क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहले इस नॉर्मल वाले को फोड़ कर देखते हैं। अब हम अपने इस टेप वाले को ट्राई करते हैं, टेप वाले में कैसी आवाज़ आती है।
और गाइज हमारा जो टेप वाला सुतली बम था उसका आप ये देखिए, आप उसके ये 2 हिस्से हैं, ये ऊपर के टेप हैं सारे और ये नीचे के, यानी कि वो इस तरीके से फटा है और इसी की वजह से शायद अंदर जो प्रेशर बना उसकी वजह से इसकी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा तेज़ थी। तो चलिए अब हम करते हैं इस एल्यूमिनियम वाले सुतली बम को डिस्ट्रॉय। चलिए अब इसमें लगाते हैं आग। तो गाइज ये रहे एल्यूमिनियम के सुतली बम के टुकड़े और शायद इसी वजह से इसमें प्रेशर बना और इसकी आवाज़ भी काफ़ी तेज़ थी। चलिए अब हम रबर बैंड वाले को ट्राई करते हैं। गाइस ये रहा हमारा रबर बैंड वाला और देखते हैं इसके अंदर जलाने पर कैसी आवाज़ निकलती है। और ये रहा उसका बाकी का हिस्सा, जो कि देखिए आप किस तरह से दिख रहा है। तो गाइस आपने चारों की आवाज़ सुनी, चारों में अलग अलग डिफरेंस था। अब हम लाते हैं एमसील वाले सुतली बम को। ये रहा हमारा एमसील वाला सुतली बम और ये, तो चलिए अब इसको जला कर देखते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार भी होगा क्योंकि ये पूरी तरीके से हार्ड हो चुका है। तो चलिए देखते हैं इसको आग लगाकर। और ये देखिए इसके टुकड़े, ये एमसील का टुकड़ा है। बाकी आप ऐसा कुछ भी कभी घर पर ट्राई ना करें। और बाकी वीडियो में मज़ा आया है तो आप लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। बाकी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना आपको किस वाले की आवाज़ सबसे ज़्यादा तेज़ लगी है और हम आपके कमेंट पर रिप्लाई भी देंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।